ओ अभी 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 तेरे तेरे देख, दूध पिलाते हैं, इलाज करते हैं। ये बच्चा है, एक कुत्ते के 7 बच्चे थे, एक दूसरा कुत्ता आया, उसने 3-4 बच्चों को मार दिया और इसको भी घायल कर दिया। अभी उठा के लाया हूँ मैं, और इसके लिए ये इंजेक्शन लेके आया हूँ। ये इंजेक्शन देना है इसको, और ये इंजेक्शन मैंने डॉक्टर से बताया कि क्या देना चाहिए, तो ये इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन देना है। ये सीरीज लेके आया हूँ, इसके लिए इंजेक्शन लगाना है। और इसके दूध पीने के लिए ये अभी मेडिकल से मैं इसके ये लेके आया हूँ, इसके द्वारा इसको दूध पिलाया जाएगा। और ये बच्चा है, अभी थोड़ा बहुत तो इसको पानी दूध पिलाया तो अभी ठीक है, बाकी इसको दर्द हो रहा है।